कीबोर्ड था वो कोई दिक्कत तो नहीं आई कीबोर्ड में चलाने हार्ड चल रहा था। हार्ड चल रहा था तो अच्छा चलाने में दिक्कत आई कुछ। आपके अकॉर्डिंग मतलब 2000 वर्ड की टाइपिंग कैंडिडेट कितने दिन में तैयार कर सकता है? 1 महीना 2 महीने में, कितने टाइम में? अगर पहले से सीखी हुई है तो 15-20 दिन, और नहीं सीखी हुई है तो कम से कम 2-2.5 महीने कम से कम। 2-2.5 महीने लग जाएंगे, ठीक कम से है। कम। जो 2.5 महीने कैंडिडेट- कम से कम। 2.5 महीने लग जाएंगे। अच्छा, जो कैंडिडेट 7 तारीख को टाइपिंग टेस्ट देने वाले हैं, आप उन्हें कुछ टिप्स देना चाहेंगे? किसके अकॉर्डिंग टाइपिंग करें, क्या करें? टिप्स क्या, अपना बस नॉर्मल, ज़्यादा हड़बड़ी करें ना, और अपना नॉर्मल टाइप करें, और एक्यूरेसी मेंटेन रखनी होनी चाहिए। एक्यूरेसी, जितना एक्यूरेसी होगी उतना अच्छा होगा। अच्छा। एक्यूरेसी मस्ट है। अच्छा, इसमें कीबोर्ड में कोई प्रॉब्लम तो नहीं आई? हाँ, कुछ बच्चों के कीबोर्ड में प्रॉब्लम थी तो वो एज इट इज चेंज कर दिए गए थे। 10 मिनट पहले उनको एक डेमो दिया गया था, डेमो पैराग्राफ। तो उस पर जिन जिन बच्चों के गलत थे कीबोर्ड या फिर कोई कमी आ रही थी, कोई उनको टाइप करने में कोई दिक्कत हो रही थी, तो उनको प्रॉब्लम नहीं हुई। अच्छा, ठीक है। जो आपका मतलब एंट्री प्रोसेस हुआ था, पहले मॉक हुआ, फिर आपका बीच में ब्रेक हुआ, फिर आपकी टाइपिंग टेस्ट हुई, उसके बारे में बताइएगा। एंट्री के बाद क्या प्रोसेस हुआ था? एंट्री के बाद पहले बिठा दिया गया कंप्यूटर सिस्टम पे, फिल कराया गया। अब आपका डिक्लेरेशन 10 मिनट आपको दिए गए डेमो के लिए, फिर 3 मिनट का गैप मिला आपको, फिर 3 मिनट बाद ही आपका टाइम स्टार्ट हो जाता है 15 मिनट के लिए। 15 मिनट। अच्छा, आपने कितने टाइम में 2000 वर्ड टाइप कर दिए थे? मैंने 11 मिनट समथिंग कर दिए थे। 2000 वर्ड टाइप कर दिए थे, ठीक है। आपका जो मतलब ये CGL मेंस का फर्स्ट अटैम्प्ट है, सेकंड अटैम्प्ट का? मेरा 4th अटैम्प्ट है, कम से कम 4th अटैम्प्ट। CGL मेंस का 4th अटैम्प्ट नहीं, है? थर्ड। थर्ड अटैम्प्ट है। अच्छा, आप कोई टिप्स देना चाहेंगे कैंडिडेट को, चाहे CGL मेंस की मतलब स्ट्रेटेजी की, या कुछ टिप्स देना चाहेंगे टाइपिंग, कुछ भी? टाइपिंग में कोई वो नहीं है, अगर आपको आती है तो आप वहाँ करोगे, नहीं है तो नहीं है। कुछ बच्चे थे भी जो फेल हो गए। टाइपिंग में? जी। अच्छा, तो इसका रिजल्ट का हैंड टू हैंड पता चल रहा फेल पास का या नहीं, वो ऑलरेडी आपको पता चल जाता है कि आपने कितने वर्ड गलत करे हैं, आपको पता चल जाता है ऑलरेडी। हाँ, अच्छा, तो कितने वर्ड लिखने थे, कितनी स्पीड मांगी थी? 2000 स्ट्रोक्स थे उसमें 15 मिनट्स में। अच्छा, तो एरर अगर हो जाए तो बैक स्पेस? हाँ, बैक स्पेस अलाउ है, कितनी बार भी अलाउ कितनी करेगा। बार भी अलाउ है? अच्छा, केवल 15 मिनट टाइपिंग थी? 15 मिनट 2000। पैराग्राफ कैसा था? विद इन 15 मिनट्स में बहुत बच्चों ने कर दिए थे, मैंने भी 11 मिनट्स में कंप्लीट कर दिया था, विद इन 15 मिनट्स। तो इसमें पैराग्राफ क्या पूछा गया था? नॉर्मल पैराग्राफ था, एस्टीमेट करके कुछ वैल्यूज़ वगैरह थी, और नॉर्मल था। रिलेटेड था पैराग्राफ या नहीं, करंट से रिलेटेड तो नहीं था, ये तो पता नहीं, लेकिन पैराग्राफ ठीक था, नॉर्मल पैराग्राफ था, नॉर्मल पैरा था। सही से हो गई? आप तो कई साल से तैयारी कर रहे होंगे आप। आप मुझे हो गए कम से कम 3-4 साल हो गए। टाइपिंग इससे पहले भी दी है या? हाँ, मैंने और भी टाइपिंग दी है, NTPC टाइपिंग दी है, और